हाय हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल द अनिलेश शो। आज हम एक स्पेशल वीडियो पर रिएक्शन देने वाले हैं। वीडियो का टाइटल है राइज ऑफ जूनियर एनटीआर, जूनियर एनटीआर स्पेशल मैशअप 20 इयर्स ऑफ एनटीआर, स्टार वॉर्स स्टूडियोज का वीडियो है ये। मैं आप लोगों को ये वीडियो शुरू होने से पहले ही बता देना चाहती हूँ कि एनटीआर जी के इस मैशअप में बहुत सारे म्यूज़िक यूज़ किए गए होंगे जो कॉपीराइट क्लेम्स आएंगे। अगर ऐसा है तो मैं म्यूज़िक म्यूट कर दूंगी, एंड अगर कोई सीन्स हैं जो ब्लॉक कर रहे हैं तो वो सीन्स में थोड़ा काट दूंगी। आई होप यू गाइज अंडरस्टैंड। अगर मैं वो क्लियर नहीं करूँगी तो वीडियो अपलोड नहीं कर पाऊँगी। होप यू गाइज अंडरस्टैंड। तो चलिए बिना किसी देर के शुरू करते हैं अपने रिएक्शन, एंड प्लीज़ वीडियो आखिर तक देखिएगा। నన్ను ఈరోజు ఒక పర్ఫెక్ట్ బాయ్గా తీర్చిదిద్దింది మా అమ్మ. నాన్న ఇది లైఫ్ అనేది, ఇది ఇలా ఉంటారు బయట, ఇలా ఉండాలి మనం. పీపుల్ హ్యావ్ టు ఓన్ ఇట్. నువ్వేదో ప్రూవ్ చేయాలి, నువ్వు ప్రూవ్ చేయాలి. యూ హ్యావ్ టు ప్రూవ్, యూ హ్యావ్ టు ప్రూవ్. నన్ను ఈరోజు నేను ఇలా ఉండడానికి కారణం మా అమ్మ అంతే. ఒక రాజులాగా ఎవడ్రా వీడు, ఎవడ్రా నువ్వు? తారక రామారావు గారి మనవణ్ణైన నేను. Start music. Start the music. Manto step pedavante peggesinanta easy kaadu. Easy. उन्होंने कन्नड़ा में गाया है, मुझे तेलुगु में पता था, बट कन्नड़ा में भी गाया है। నువ్వు ఎక్క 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 ఎక్కడికెళ్ళినా నన్న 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 నా వల్ల రంగులేని నాటకం, సప్పగున్న ఉప్పు లేని సాపకూర వంటకం, నువ్వు లేని జీవితం, బైకు లేని అప్పనం, గర్ల్స్ లేని పప్పులోన కప్పు డాన్స్ చెయ్యడం, గుండె బట్టలు అవ్వడం, అప్పడం, విరగడం. నందమూరి తారక రామారావు. రాఘవ రెడ్డి కత్తి వాదరాలి అతనికి సంబంధించి ఇతను టార్చ్ బేరర్ అనిపిస్తున్నా. ఖచ్చితంగా వాళ్ళ తాతగారి పేరు నిలబెట్టడం కాదు, దాన్ని మ్యాచ్ చేసేంత సత్తా ఉంది. ఇంకా చాలా యాంగిల్స్ ఉన్నాయి. విశ్వరూపం అనే మాటకే నిలువెత్తు రూపం అతను. వాడి బాడీలో మోస్ట్ డేంజరస్ పార్ట్ కళ్ళు. Yes, I like his eyes. యా వాడున్నా తల దన్నేలా ఉంటాడు. బహుత్ ఎమోషన్ దిక్కి ఉంది ఆకులకు. ఆర్డరీగా కనిపించే ఎక్స్ట్రాడినరీ పర్సన్. ఆ పేర్లోనే వైబ్రేషన్ ఉంది. స్క్రీన్ మీద కనిపిస్తే సెలబ్రేషన్ ఉంది. ఓవరాల్ గా బాక్స్ ఆఫీస్ సెన్సేషన్ ఉంది. NTR, who has been campaigning in coastal Andhra Pradesh for the Telugu Desam for the last 2 weeks, they actor met with an accident. ఎన్టీఆర్ మనవణ్ణి అని చెప్పి చెట్టు పేరు చెప్పుకుని కాయలు అమ్ముకోవడం తప్ప ఎన్టీఆర్ తో మరే రకమైన పోలిక లేదు. నందమూరి హరికృష్ణ పెద్ద కుమారుడు జానకిరామ్ రోడ్డు ప్రమాదంలో దుర్మరణం పాలయ్యారు. రోడ్డు ప్రమాదంలో తీవ్రంగా గాయపడ్డ నందమూరి హరికృష్ణ కన్ను మూశారు. ఎక్కడో అంటే నాకు ఇది నిజంగా ఒక మనిషిగా నాకే ఒప్పుకుందాం ఉంది. ఈ రోజు ఈ రెండు కాళ్ల మీద ఈ ప్యాంటు వేసుకున్నా, ఈ చొక్కా వేసుకున్నా నీ వల్లే.
So the faster you go down, ant energy to you come out. Start praying now, you need to look very at his up ఇది మీ ఎన్టీఆర్ కాదు, నందమూరి వంశం నుంచి మేము లాంచ్ చేస్తున్న మరో నందమూరి తారక రామారావు. తనని తాను చాలా ఎక్కువగా ఊహించుకుంటున్నాడు. వాపు చూసి బలుపనుకుంటు ఈ ఎన్టీఆర్ అన్న అబ్బాయి దీంతో ఆగడండి అబ్బాయి. ధనీయుడు అవుతాడండి అబ్బాయి. సమాజానికే ఒక పెద్ద ఇన్స్పిరేషన్ అవుతాడండి అబ్బాయి. ఎన్టీఆర్ గ్లిమ్స్ లో బాగా కనపడ్డాడా, బాగున్నాడా? మిమ్మల్ని తలదించుకునేలా చేయను అని మీ అందరికి మాట ఇస్తున్నాను. ఆయన మాట ఇస్తే మాట చేస్తూనే ఉంటా. మీకు నచ్చే వరకు తీస్తూనే ఉంటాను, చేస్తూనే ఉంటాను. నాకు హిట్లు ప్రాబ్లం ఉండు. ఇది కాకపోతే ఇంకోటి, అది కాకపోతే ఇంకోటి, అది కాకపోతే ఇంకోటి. మీకు నచ్చే వరకు కాలర్ ఎగరేసుకొని మీరు తిరిగే వరకు చేస్తూనే ఉంటాను. बहुत ही अच्छा मैशअप था यार. लाइक इनका लाइफ किस तरह से गुजरा, कैसे इनको यू नो उनके दादाजी से कंपेयर किया गया है, एंड हाउ ही यू नो टुक दैट स्टेप विच ही हैज़ टू बिकॉज ऑफ ऑल द नेगेटिव थिंग्स कमिंग ऑन हिज वे. तो आई थिंक ही इज, अगर हम लोग सब समझ, लाइक बहुत सारे लोग सोचते हैं कि यार ये तो सिल्वर स्पून लेके आया है, तो ही इज़ लाइक ही हैज़ दैट ऑल opportunities to grow in Tollywood or जो भी वुड है. बट हम लोग ये नहीं सोचते कि उनके पीछे का स्ट्रगल क्या होता है. ये टैग लेके घूमना कि यार तुम लोग एक्टर्स के फैमिली से आए हो तो तुम लोग को अपॉर्चुनिटीज ईजिली मिल जाती है. तो आई थिंक ही नोज दैट कि मैं टैग लेके घूम रहा हूँ, नंदमूरी जो भी उनके घर का नाम है ना, वो टैग लेके जा रहा हूँ. अगर मैंने कुछ गलती की है तो पूरी टैग को नो गलत नाम आ जाएगा. तो वो रिस्पॉन्सिबिलिटी शोल्डर करके ये जो कर रहे हैं ना, आई थिंक ही इज़ लाइक ही हैज़ डन व्हाट ही हैज़ प्रॉमिस्ड हिज फैंस कि मुझे हिट्स या फ्लॉप से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, मैं करता ही जाऊँगा, मूवीज़ करता ही जाऊँगा जब तक तुम लोग प्राउड से वो नहीं पाओगे कि ये है एनटीआर और नंदमूरी फैमिली से है. आई थिंक दैट्स अ वेरी यू नो रिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट ही हैज़ मेड. And he is making all of us proud. And मुझे पता नहीं, बीच बीच में एक चैनल दिख रहा था जो एक एंकर इनके बारे में बहुत हार्शली बोल रहे थे कि ही इज जस्ट लिविंग ऑफ दैट नंदमूरी फैमिलीज नेम टैग एंड ही डजंट यू नो लिव अप टू हिज नेम और समथिंग. लाइक स्टार्टिंग में हर किसी के लाइक मूवीज जो बनती है ना, ऐसा नहीं है कि ये फैमिली से आए हैं, ये सपोर्ट कर रहे हैं तो मूवी हिट होगी. यार एक तो हो जाते हैं, गलती हो जाते हैं, स्टेपिंग स्टोन्स होते हैं, वो भी लर्न करते हैं ना, एक एक गलती से लर्न करके ही आगे बढ़ते हैं. एंड आई कैन गिव मेनी एग्जांपल्स, लाइक बहुत ही बड़े स्टार्स हैं, अगर उनके मूवीज चलती हैं तो यू नो बहुत बड़ा चढ़ा के बोलते हैं उनके बारे में, और बीच में एक दो मूवीज फ्लॉप हो जाती हैं, उन्हीं को यू नो सेम पर्संस हु हैव प्रेज्ड देम, दे स्टार्ट स्कोल्डिंग हिम, दे स्टार्ट यू नो थ्रोइंग मड एट देम. तो आई कैन गिव एग्जांपल्स, बट मैं कोई कंट्रोवर्सी नहीं चाहती. एंड मुझे मालूम है कि कमेंट्स में बहुत सारे लोग हार्श भी हो सकते हैं, तो आई डोंट वांट टू गेट इनटू ऑल दोस थिंग्स. सो आई एम जस्ट टेकिंग एनोनिमस यू नो एग्जांपल. ये भी ऐसा ही है इनका, हर किसी का एक्टर का लाइफ ऐसा नहीं होता कि मैंने इस फैमिली से यू नो सपोर्ट है, मुझे इस फैमिली से हूँ तो मुझे बहुत सारा यू नो काम मिलेगा, बहुत सारे हिट्स मिलेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है. इट डिपेंड्स ऑन योर शीर हार्ड वर्क एंड योर डेडिकेशन, योर प्रोफेशनलिज्म, सब कुछ होना ज़रूरी है, टैलेंट भी होना ज़रूरी है. एंड एनटीआर हैज़ प्रूवन दैट कि मुझे मेरे यू नो नेम टैग से नहीं, मेरी एक्टिंग की वजह से मेरे नेम टैग की शोभा और बढ़ेगी. तो आई थिंक बीच में त्रिविक्रम सर हैं जो बोल रहे थे कि
एनटीआर जी नंदमूरी तारक रामा जो सीनियर जो सर है ना, उनके नाम को खराब करने वाला नहीं, उनके नाम के बराबर खड़े होने वाला यू नो ग्रैंडसन मिला है, ऐसा कुछ बोल रहे थे, ऐसे ही लाइन्स में कुछ था. एग्जैक्टली क्या मुझे पता नहीं, लाइक मुझे अभी याद नहीं आ रहा है, बट वही लाइन्स में था मीनिंग. इट मीन्स दैट इन्होंने सिर्फ उनके दादाजी का नाम यू नो आगे यू नो बढ़ाते ही नहीं रहे हैं, उनको उनकी एक्टिंग जो भी है, उनके दादाजी की एक्टिंग भी उन्होंने की है, जो भी वो पुराने ज़माने में एनटीआर जी बहुत फेमस थे कि वो एक यू नो एक रावण का करते थे, दुर्योधन का करते थे, राम जी का करते थे, वो जो भी हमारे डिवोशनल कैरेक्टर्स है ना वो प्ले करते थे, भगवान के जो भी रोल्स हैं वैसे प्ले करते थे कृष्ण जी का. तो उनके लाइक एनटीआर जी के मूवीज़ में भी एक दो सीन्स ऐसे डाले गए हैं कि लाइक हैज़ अ कृष्णा और रामा कुछ भी हो, उनकी तरह अटायर डाल के उनको भी वैसे ही डायलॉग्स दिए गए हैं, एंड ही हैज़ डिलीवर्ड इट वेरी परफेक्टली दैट नोबडी कैन रेज अ फिंगर एंड से दैट नो यार यू आर लाइक बीनीथ हिम और एनीवेज. मैं नहीं बोल रही हूँ कि सीनियर एनटीआर और जूनियर एनटीआर दोनों बराबर है, ऐसा नहीं बोलूँगी, और नहीं, एंड आई एम श्योर एनटीआर जी भी ये नहीं मानेंगे कि मैं दादाजी के बराबर एक्टिंग कर सकता हूँ, वो भी बोलेंगे कि यार मैं कमी हूँ उनके सामने. तो आई गेस मैं नहीं बोलूँगी कि वो एक्टिंग वाइज उनसे ज़्यादा बढ़ गए हैं या फिर उनके बराबर हैं, बट आई कैन से दैट ही इज़ वेरी गुड एट इट्स वॉट ही इज़ डूइंग. तो डायलॉग डिलीवर है, बहुत सारे लोग इंडस्ट्री में खुद बोल रहे हैं कि आते हैं देखते हैं तो चलो बोलते हैं मास्टर चलिए टेक ले ले. तो बहुत सारे एक्टर्स जो उनके साथ काम कर चुके हैं, उनके बारे में जानते हैं, उनके दोस्त हैं, वो खुद बोल रहे हैं, तो हम बाहर वाले हमको कैसे पता चलेगा कि वहाँ शूटिंग सेट पे क्या हो रहा है, राइट. तो बोलने वालों की भी सुननी चाहिए कि एक बोलेंगे तो झूठ बोल सकते हैं, बट हर कोई बोल रहा है तो वो झूठ नहीं हो सकता, राइट. तो आई थिंक ही हैज़ दैट पोटेंशियल इन हिम एंड ही हैज़ प्रूवन दैट आई हैव समथिंग इन मी दैट अदर देन जस्ट माय नेम टैग ऑफ नंदमूरी फैमिली. तो और यार इन और एक डायलॉग भी था बीच में कि उनके बॉडी में सबसे डेंजरस पार्ट उनकी आँखें हैं. आई बिलीव दैट्स ट्रू, क्योंकि मुझे इनकी आँखों में जितनी इमोशंस दिखती है ना, आई रियली मैंने एक दो दिन पहले ही कुमरम भीमड़ू सॉन्ग के ऊपर रिएक्शन दिया था. उस सॉन्ग अकेले में आप देख सकते हैं कि उनके इमोशंस किस तरह उनकी आँखों में दिखती है. आई नो बहुत सारे एक्टर्स हैं जो यू नो अपनी एक्टिंग रियल की तरह दिखाते हैं, बहुत सारे ऐसे कम लोग हैं जो ऐसे कर सकते हैं यू नो उनकी आंखों से एक्ट कर सकते हैं. तो आई थिंक एनटीआर इज़ वन ऑफ देम यार, सच में इनकी आंखों से वो खुशी या फिर गम या वो सेंटिमेंट्स इमोशंस हर चीज़ आंखों से ही डिपिक्ट कर सकते हैं. एंड आई थिंक पोसानी कृष्ण मुरली जी हैं जो बोल रहे थे कि ही कैन एक्ट, ही कैन सिंग, ही कैन डांस, वो सेंटिमेंट्स दिखा सकते हैं, इमोशंस दिखा सकते हैं, सीरियसनेस दिखा सकते हैं, वो अच्छी तरह से बताया गया है. जिस तरह एक एक वर्ड बोल रहे थे उसी टाइप का सीन एडिट करके डाला गया है, वो अच्छी तरह से दिखा रहे थे. एंड सिंगिंग यार, सिंगिंग भी सच में मैंने उनकी गाने सुने हैं, फॉलो फॉलो गाना सुना हुआ है मैंने, एंड ओ इनके पास बहुत टैलेंट है यार, लाइक हर चीज़ में क्या बोले. कुकिंग भी करते हैं, कुकिंग बहुत अच्छा करते हैं, डांसिंग करते हैं, एक्टिंग करते हैं, गाना भी गाते हैं. बहुत सारी यू नो हिडन टैलेंट्स हैं, नॉट हिडन एनी मोर, बट टैलेंट्स हैं जो ये यू नो एक इंसान में इतनी सारी खूबियाँ होना बहुत रेयर होता है. भगवान पता नहीं इनको जब बना रहे थे वो किस मूड में थे कि यार डालो इसमें. अच्छा लगा. एंड गाना मुझे सच में पता नहीं था कि ये कन्नड़ा में भी गा चुके हैं, आई एम नॉट श्योर कौन से मूवी के लिए और किस एक्टर के लिए था, बट आई डिडंट नो रियली कि ये कन्नड़ा गाना भी गा चुके हैं. लाइक मुझे पता है कि इनको कन्नड़ा बात करनी आती है, एंड आई थिंक ही ऑल्सो नो सम जैपनीज, आई एम नॉट श्योर, बट सम जैपनीज ऑल्सो ही नोज हाउ यू नो हाउ दे टॉक, हिंदी भी आती है इनको. सच में यार बहुत ही टैलेंटेड है यार. तमिल आती है इनको. इनके बारे में बात करते गए तो बहुत बड़ा वीडियो हो जाएगा. एंड मैं ये वीडियो ख़त्म करने से पहले फिर से कहूँगी कि अगर बीच में कोई कॉपीराइट क्लेम्स आएंगी तो थोड़े कट्स या फिर म्यूट हो जाएंगी वीडियो,
तो प्लीज़ समझिएगा क्यों कर रही हूँ, मैं बार बार बता रही हूँ ताकि आप लोग फिर से यू नो कॉमेंट्स में फिर से ना पूछे क्यों ये वीडियो मिसिंग है या फिर यू नो क्यों आपने वीडियो को ट्रिम किया है। मैंने ट्रिम नहीं किया है, मैं जो भी मेरे रिएक्शन है कंप्लीट रखती हूँ, सिर्फ अगर बीच में कोई वीडियो इश्यू देता है तो वो वीडियो को काटती हूँ जो भी मैं रिएक्ट करती हूँ ना। तो आई होप यू गाइज अंडरस्टैंड व्हाई आई एम डूइंग दिस। अगर वीडियो को अपलोड ठीक से करना है तो रूल्स फॉलो करने ही पड़ेंगे यूट्यूब के, तो दैट्स व्हाट आई एम डूइंग। वीडियो बहुत अच्छा था यार, बीच में इमोशनल भी हो गया, बीच में लाइक इनके डैड के पासिंग के, इनके ब्रदर के पासिंग के बारे में सुन के, बट दैट्स व्हाट इट इज़, लाइफ ऐसी है अपनों को खो देना। एंड खोने के बाद अगर वो लाइक खुद तक रहा तो वो अलग फीलिंग होती है, वो पेन अलग होता है, बट अगर किसी को यू नो वो अपनी पेन को किसी के सामने रखना वो बड़ी बात होती है। रखने के बाद उस पेन को अंदर दबा के वो इमोशंस ना आने देना, लाइक मैं इनके सामने रोना पड़ूँ ये सोच के ये बात करना, वो भी बहुत ही बड़ी बात है कि इन्होंने वो अपने डैड के पासिंग के बाद जब स्टेज पे अपने फैंस को लेके बात कर रहे थे ना, देख सकते हैं कि वो उनको रोना आ रहा था, उनकी यू नो आवाज़ लड़खड़ा रही थी, बट उन्होंने फैंस को सपोर्ट के लिए थैंक्स कहा, वो मुझे अच्छा लगा। इमोशनल भी हो गई थी बीच में, बट आई थिंक दैट्स व्हाट लाइफ इज, एवरीवन हैज टू गो समडे, तो कोई आगे कोई पीछे वो रहता है, बट जब तक हम से वो पेन जो भी है हम सिर्फ उनको देख के कुछ यू नो कॉन्डोलेंसेस दे सकते हैं, बट वो उतना फील नहीं कर सकते, जो गुजरता है उन्हीं को लगता है कितना पेन है। तो आई थिंक दैट्स हाउ इट इज़। चलिए वीडियो को यहीं एंड करते हैं, मुझे वीडियो बहुत अच्छा लगा, आप लोग बताएं आपको कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर लिख के भेज दीजिएगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बाय।